Hi viewers, Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. Welcome to Healthy Vibes. I hope you are all doing well. मौसम की तब्दीली सेहत पर भी असरअंदाज होती है और कई बीमारियां भी साथ लाती है। मौसमी तब्दीलियों यानी सर्दियों की आमद के साथ साथ अक्सर बीमारियों में इजाफा हो जाता है। बच्चे, जवान और बूढ़े सब मौसमी असरात से मुतासिर हो रहे हैं। रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन RTIs, जिसमें फ्लू, नज़ला, जुकाम और बुखार, दमा, गला खराब, खांसी, जिस्म दर्द जैसी बीमारियां ज़्यादा फैल रही हैं। ये बीमारियां काफ़ी तकलीफदेह होती हैं, खासकर बच्चों और बुजुर्गों को जल्दी लगती हैं और देर से जाती हैं। फिर इन मसाइल से बचने के लिए फ़ौरन डॉक्टर के जाना और एंटीबायोटिक अदवायात लेकर खाना हमारी क़ुव्वत मुदाफ़त को कमज़ोर करने का सबब बनती हैं। इसलिए इस वीडियो में हम आपको रिस्पिरेटरी सिस्टम यानी निज़ाम तनफ़ुस की बीमारियों के बारे में मुफीद मालूमात, इलाज, परहेज़ बताएंगे। सर्दियों की शुरुआत में ही काफ़ी पेशेंट्स की तरफ से रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट की वीडियो बनाने की रिक्वेस्ट की गई। सो आज हम आपको इन सब बीमारियों से बचाव का तरीका और इसका ट्रीटमेंट बताएंगे। नज़ला ज़ुकाम की अलामात और इनसे बचाव। इन्फ्लुएंज़ा, जिसे उर्फ आम में फ्लू कहते हैं, हमारे सांस के निज़ाम में इन्फेक्शन के बाइस अक्सर मौसम सरमा में हमें अपनी लपेट में ले लेता है। ये एक वायरस है जिसके पेश नज़र इसके इलाज में एंटीबायोटिक कारगर नहीं हो सकती। अमूमन नज़ला ज़ुकाम एक कम मुद्दत तक रहने वाली अलालत है, लेकिन कुछ उम्र रसीदा और लागर अफराद, शीर ख्वार बच्चे और कम क़ुव्वत मुदाफ़त वाले अफराद में ये बीमारी नमोनिया, ब्रोंकाइटिस या हलाकत जैसी पेचीदगियों का बाइस बन सकती है। फ्लू एक वायरस है जो कि हमारे मुंह या नाक से छींकते या खांसते हुए निकलने वाले कतरों से फैलता है, जो कि किसी दूसरी शख्स के सांस के जरिए नाक या मुंह में दाखिल होकर उस शख्स में इन्फेक्शन के अमकानात बढ़ा देते हैं। इसके अलावा किसी वायरस आलूद चीज़ या सतह पर हाथ लगाकर बगैर धोए अगर मुंह या नाक पर लगाया जाए तो भी इन्फेक्शन हो सकता है। फ्लू की अलामात में बुखार, जिस्म दर्द, गला खराब, बहता हुआ नाक, भूख कम लगना, खांसी और सर दर्द शामिल हैं। कभी कभी डायरिया और उल्टी भी आ सकती है। एहतियाती तदाबीर में अच्छे से हाथ धोना, खांसते या छींकते वक्त अपने मुंह और नाक को ढांपना, बैलेंस डाइट का इस्तेमाल। सबसे पहले गुड डाइट का यूज़ करें, वाटर इनटेक ज़्यादा करें। डिहाइड्रेशन इन बीमारियों की शिद्दत में इजाफा करती है। इसमें आपने ठंडा पानी नहीं पीना। सूप, फ्रेश जूसेस का यूज़ ज़्यादा करें। हेल्दी डाइट यूज़ करें। फ्राइड और चटपटी चीज़ों से परहेज़ करें और शहद का इस्तेमाल अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। सुबह का आगाज़ ही नीम गर्म पानी में शहद डाल के पिएं। शहद के इस्तेमाल हमारे सर्दियों की ऑलमोस्ट सब बीमारियों में बहुत यूज़फुल होगा। अब आते हैं हम अपने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की तरफ। इकोनाइट 30। शुरू के 1 या 2 दिनों में अगर खांसी या नज़ला ज़ुकाम हो तो ये दवा कारगर रहती है और इससे आराम आ जाता है। इस दवा के 4 कतरे 4 घूंट पानी में मिलाकर दिन में 3 बार दे सकते हैं। मैंने इसको पहले दिन के बुखार में कारगर पाया है। एलियम सीपा। एलियम का नाक से पानी ज़्यादा और तेज़ और आंखों से निस्बतन हल्का होता है। नज़ला ज़ुकाम की बेहतरीन दवा। यूफरेशिया। सर्दी से सर दर्द, साथ आंखों से पानी का बहाव ज़्यादा, छींके और आंखों से पानी ज़्यादा आए। जलसीमियम साइनोसाइट्स की वजह से सर दर्द, आंखों के पिछले हिस्से में गहरा दर्द, नाक बंद होना, सामने और पिछली तरफ सर दर्द, पूरे जिस्म में दर्द, थकावट और चक्कर पोलियो यानी बच्चों का फालिज की रोकथाम के तौर पर समझा जाना चाहिए। नज़ला ज़ुकाम में जल्दी इस्तेमाल करें और बुखार में बेहतरीन। ब्रायोनिया। अलामात तकरीबन एक जैसी होती हैं, सवाए हरकत में इजाफे के ज़्यादा खांसी, फेफड़ों और सीने में दर्द। इन्फ्लुएंज़ा 200। ये दवा नज़ले के लिए है। इसके सिर्फ 2 कतरे 1 चम्मच पानी में डालकर पिएं। याद रखें ये दवा सिर्फ एक दफ़ा दिन में इस्तेमाल करनी है। आर्सेनिकल्बम 30। अगर ज़ुकाम की अलामात शदीद हो और साथ में तेज़ बुखार भी हो, मरीज़ को प्यास सख्त लग रही हो, तो इस हालत में ये दवा दिन में 4 बार हर 6 घंटे बाद 1 चम्मच पानी में 4 कतरे मिलाकर दें। ब्रायोनिया 30। खुश्क खांसी में ये दवा बेहतर रहती है। इस दवा के 3 कतरे दिन में 3 बार 1 चम्मच पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। इसके अलावा भी और अदवायात हैं जो अलामात की रोशनी में दी जाती हैं।
ये वो अदवायात है जो शुरू के दिनों में दी जाती हैं, इनको देने से फौरी आराम आ जाता है। जस्टिशिया, ये दवा जिस पौधे से बनाई जाती है, इसके मुख्तलिफ ज़ुबानों में बहुत से नाम हैं। उर्दू में इस पौधे को बांसा या अड़ोसा कहते हैं, जबकि पश्तो में इसको बैंकड़ कहा जाता है। होम्योपैथी हो या तिब हो या कोई और पैथी, सब इस पौधे से किसी न किसी शक्ल में मेडिसिन बनाते हैं। इस पौधे की तकरीबन तमाम हिस्से मेडिसिन बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। होम्योपैथिक में इसकी दवा जस्टेशिया के नाम से तैयार होती है, जो ज़्यादातर निज़ाम तनफ़ुस के अवाज़ात में इस्तेमाल होती है। फेफड़ों से बलगम खारिज करने के लिए बहुत मुफीद है। नज़ला, ज़ुकाम, नमूनिया, ब्रोंकाइटिस, तिब, तक वगैरह के साथ जब अज़ियत, नाक, खांसी मौजूद हो, उस वक्त ये दवा सुकून देती है और फेफड़ों को साफ करती है। इस दवा में दमे की दौरे, तंग कमरे में रहना मुश्किल हो, शदीद उबकाइयों वाली खांसी के लंबे दौरे, ऐसा महसूस होता है जैसे सीना फट जाएगा। साथ हवा की नाली में खड़खड़ाहट होती है, दम घुटता है, सीने के आर पार तनाव महसूस होता है। अक्सर बुखार की शिकायत भी साथ होती है। सो माई हेल्थी वाइब्स पीपल, ये होम्योपैथिक मेडिसिन सर्दियों में हम सब के लिए किसी नेमत से कम नहीं। बच्चे, बूढ़े और हामला औरतें इन सब का यूज़ अपने सिम्टम्स के अकॉर्डिंग ले सकती हैं। सो गाइस, इसी तरह अगर आपको हेल्थ से रिलेटेड, आपको स्किन से रिलेटेड या आपको किसी भी बॉडी पार्ट से रिलेटेड कोई इश्यूज़ है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर हमारा क्लिनिक भी विजिट कर सकते हैं। हम आपके इश्यूज़ को सॉल्व करेंगे, हम मुमकिन हद तक आपकी मदद करेंगे। सो मेंटेन द हेल्दी लाइफ विद हेल्दी वाइब्स। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।